ये देखें जी, हमने ये पराठे के साथ हम लगाएंगे। ये हमने बना लिया ऑमलेट, तो अभी बस फाइनल हो गया। ये देखें जी, ये अभी हमने ऑमलेट बना के आपको बना के हम दिखाते हैं। ये मैं बना रही हूँ सिंपल ऑमलेट जो पराठे के साथ लगाना है। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है यूट्यूब फैमिली और बाकी लोगों का? ठीक ठाक है, खैरियत से हैं। आज हम बना रहे हैं जी बहुत ही अच्छा और डिलीशियस ऑमलेट, और ये ब्रेकफास्ट के साथ। ये उसके साथ चिकन डलेगा, बेल पेपर डलेगी, शिमला मिर्च जिसे कहते हैं, कॉर्न डलेगी, चिकन डलेगा, चीज़ डलेगी। ये 3 अंडे हैं, ये एलोपिनो डलेगी, और उसके बाद जो है ना ऑलिव्स डलेंगे, और वो जो है एक और चीज़ है वो भी मैं आपको दिखाती हूँ। ये मिर्चें डलेंगी, पिकल्स डलेंगे ये ऑमलेट में। ये चीज़ें ऑमलेट में डलेंगी, और ये ग्रीन चिली डलेगी, आज धनिया हमारे पास नहीं है, और ये मशरूम डलेंगी, बटर मशरूम डलेंगी। ये अभी अंडे को फेंट के आपको दिखाते हैं कि इसमें क्या क्या डलना है, और किस तरह जो है ना आगे चीज़ें हम आपको फिर दिखाते हैं और ऑमलेट बनाते हैं। ये जी एलोपिनो मैं काट के रखती हूँ, ये अभी साबुत है। ग्रीन चिली और रेड चिली मैंने काट ली है, ये खूबसूरत लगती है। और ये मशरूम्स हैं, ये ऑलिव्स इतने डालने हैं, और ये पिकल्स ये डालनी है, चिकन डालना है, और चीज़ डालनी है, और ये चीज़ें डालनी है। अभी मैं इसको फेंटती हूँ, नमक मिर्च हस्बे ज़रूरत डाल के आपको मैं दिखाती हूँ। अब जो है ना मैं ये थोड़ी सी रेड चिली डाल रही हूँ, क्योंकि इसमें बाकी काफ़ी होगी, तो इसलिए रेड चिली इसको दरमियानी डाल ली। नमक भी इसमें दरमियाना ही डालना है मैंने, क्योंकि वो जो है ना इसमें बाकी चीज़ों में भी नमक है। एलोपिनो में भी होता है, ऑलिव्स में भी होता है, पिकल्स में भी होता है, और उसमें मैंने जो बना के रखा हुआ है उसमें भी नमक है। ठीक है जी, इतना नमक ना हो जाए कि खाया ही ना जाए। ठीक है, इसको अभी हम फेंटते हैं, ये चीज़ें हम डालते हैं और आपको फिर दिखाते जाते हैं। ये जी आपको हम दिखाते हैं, इसमें ये मशरूम जा रही हैं, ये देखें, ये जी ठीक ठाक मशरूम इसमें जाएगी। और फिर ये जो रेड चिली होती है वो इसकी ग्रीन की रेड बनी होती है, ये जाएगी। ये देखें कितनी खूबसूरत लग रही है, और ये देखें ये खूबसूरत की मेरी ग्लासेस जो है ना मेरे टिकती नहीं है, वो खुली हो गई है। तो अब ये ऑलिव्स इसमें डालते हैं हम, जितने हमें ज़रूरत है। मैं ऑलिव्स को इतना नहीं है तो अच्छा, मगर ये देखें। और ये पिकल्स भी हम इसमें डाल रहे हैं, ये थोड़े से, क्योंकि ये थोड़े खट्टे होते हैं, तो ये हमने डाल दिया। और ये जो है ना ये हम थोड़ा सा इसको ये भी डालते हैं, ये आपको दिखाते हैं, और चिकन के पीस ज़रा छोटे करते हैं। ये जी ऑमलेट हमने फेंट लिया, चीज़ें हमने सारी डाल दी हैं। अब तवे पे हम डाल के आपको बना के, ये देखें जी अभी मैंने इसको ये दूसरी साइड उल्टा दिया, फिर अभी आगे मैं आपको दिखाती हूँ इसके साथ क्या क्या बनाएंगे, वो भी आपको दिखाएंगे ब्रेकफास्ट के साथ। ये देखें जी ग्रीन चिली के साथ, पिकल के साथ, मशरूम के साथ, और जो है ना उसके साथ चीज़ के साथ, और उसके बाद जो है ना ऑलिव्स के साथ, ये सारा कुछ हमने बनाया। और अभी हम इसको ऑमलेट को आपको काट के दिखाते हैं। ये देखें काट के दिखाएंगे, और जिसके साथ हम पेश करेंगे, और फिर हम जो है ना आपको आगे चल के दिखाते भी हैं और बताते भी हैं। ये देखें जी ग्रीन चिली और बाकी चीज़ों के साथ हमने कितना बेहतरीन ये ऑमलेट बनाया है। ये देखें
माशाल्लाह इसकी चीज़ देखें, इसके चीज़ें लुक देखें, इसकी जायका कितना अच्छा होगा। आप लोग इस तरह बनाएं। और अभी मैं आपको साथ बताती हूँ कि हमने इसके साथ पीना क्या है और खाना क्या है, किसके साथ ये ऑमलेट हम खाएंगे। थैंक यू वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम अगेन जी। ये देखें मिल्क शेक विद आइसक्रीम, ये हमने तैयार कर लिया है। ये हमने चीज़ ऑमलेट और मशरूम्स वगैरह डाल के, पिकल्स वगैरह डाल के ये बना लिया है। ये हमने टी बैग की चाय बना ली है। ये दूध रख लिया है। ये मेरा मग देखे माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। और कमेंट्स बर्तनों पे भी दिया करें। ये देखें, ये देखें जी, ये आपको मग दिखाती हूँ ये वाला। और ये मेरा पराठा है, देखें कितना अच्छा है। और ये अब हम नोश फरमाने लगे हैं। वो तो लेट गए हैं, मगर ये देखें मेरा मग देखें, सिर्फ वाइट मेरे पास वो मेरा टूट गया है मिल्क पॉट, और वो मैंने दूसरे सेट का लगा लिया है। और ये हमारा ब्रेड मैंने नहीं रखी, ऑमलेट और पराठा और शेक और जो है ना टी, बस ये मैंने रखी है क्योंकि कॉफ़ी गर्मी है, कॉफ़ी पिया नहीं जाती। और शेक ये आप देख लें, ये भी है। और शेक के साथ, मिल्क शेक के साथ विद आइसक्रीम, विद चीज़, मशरूम, पिकल्स, सब चीज़ें डाल के हमने ये फाइनली ब्रेकफास्ट बना लिया। चने शने नहीं हमने बनाए और हलवा पूड़ी नहीं है, सिंपल सा है, मगर मेहनत बहुत लगती है। आप खुद सोचें, ये 2 मिनट की वीडियो बनती है, जो एडिट करते हुए 2, 3, 4 घंटे लग जाते हैं। एक एक क्लिप जोड़ना होता है। थैंक यू वेरी मच। ब्रेकफास्ट एंजॉय करें और वॉच करें, और कमेंट्स दे सकते हैं तो दे दें। वैसे वॉच टाइम मुझे चाहिए, वॉच किया करें और लाइक किया करें। थैंक यू वेरी मच, जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है यूट्यूब फैमिली और आप बाकी लोग ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं? देखें जी, अभी मैं ऑमलेट बना रही हूँ। मेरे हस्बैंड चीज़ ऑमलेट नहीं खाते। मैंने ये प्याज डाला है, टमाटर डाला है, धनिया डाला है और हरी मिर्च डाली है। ये डाल के अभी मैं ऑमलेट बना रही हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ जो मैंने थंबनेल पे लगाना है। ये देखें जी, अभी हम ऑमलेट बना रहे हैं। ये देखें, चीज़ इसमें कुछ भी नहीं है। ये सिंपल ऑमलेट है, वो चीज़ ऑमलेट है। ये मैं पराठे के साथ लगाऊंगी, फिर आपको दिखाते हैं। ये जी हमने ऑमलेट बना लिया है। ये देखें, ये जिस तरह मैंने पराठे के साथ लगाया, ये मेरा ऑमलेट बन गया है। और ये अभी इसको उल्टा के बना के आपको प्लेट में दिखा के डिश आउट करके दिखाते हैं। ये देखें जी, ये अभी हमने ऑमलेट बना के आपको बना के हम दिखाते हैं। ये मैं बना रही हूँ सिंपल ऑमलेट, जो पराठे के साथ लगाना है। ये देखें जी, हमने ये पराठे के साथ हम लगाएंगे। ये हमने बना लिया ऑमलेट, तो अभी बस फाइनल हो गया।